राजा उदास था, बहुत उदास। उसकी बेटी राजकुमारी चंपा का विवाह नहीं हो रहा था। चंपा सुंदर नहीं थी, नाक टेढ़ी, आंखें छोटी, पर दिमाग बहुत तेज। राजा ने बहुत से राजकुमारों को बुलाया। सब चंपा को देखकर मुंह बना लेते। ऐसी राजकुमारी का क्या करें, सोचते राजा। राजा अपनी बेटी के भविष्य को लेकर बेहद चिंतित था। चंपा को चिंता नहीं थी। वह किताबें पढ़ती रहती, शतरंज में सबको हरा देती, पहेलियां ऐसे सुलझाती जैसे चुटकी बजाना हो। एक दिन राजा ने पूछा, बेटी तुम्हें दुख नहीं होता? चंपा हंसी, पिताजी रूप तो मिट्टी का माटी है, गुण हीरे जवाहरात हैं। चंपा की बुद्धिमानी और समझदारी उसकी सबसे बड़ी ताकत थी। राजा ने सोचा कुछ करना होगा। उसने स्वयंवर का ऐलान करवाया। दूर दूर से राजकुमार आने लगे। सबको लगा अब तो चंपा मिलेगी ही। किसी को चंपा की बुद्धि का पता नहीं था। यह स्वयंवर तो अनोखा होने वाला था। स्वयंवर में चंपा ने 3 शर्तें रखी। पहली, मुझे हंसाना होगा। दूसरी, मुझे शतरंज में हराना होगा। तीसरी, मेरे हर सवाल का जवाब देना होगा। राजकुमार हैरान, ये कैसी शर्तें? पर चंपा अड़ी रही। जो ये शर्तें पूरी करेगा वही मेरा वर होगा। एक एक करके राजकुमार आगे आते। कोई जोक सुनाता, चंपा हंसती नहीं। कोई शतरंज खेलता, चेकमेट हो जाता। कोई सवालों के जवाब में उलझ जाता। एक राजकुमार तो इतना डर गया कि भाग ही गया। सब हंसते रहे, चंपा मुस्कुराती रही। इतने राजकुमार आए, कोई पसंद नहीं आया चंपा को। महाराज आप चिंता न करें, चंपा जैसी गुणवती कन्या के लिए गुणवान वर की तलाश करनी होगी। राजा को समझ आ गया। उसने मंत्री की बात मान ली। इस बार राजा ने विद्वानों, कलाकारों और योद्धाओं को बुलाया। कोई कविता सुनाता, कोई चित्र बनाता, कोई तलवारबाजी दिखाता। थॉटफुली चंपा ध्यान से सबको देख रही थी। वह ढूंढ रही थी अपना जीवन साथी। तभी एक साधारण सा युवक आया। उसने चुपचाप चंपा के सामने एक पौधा रखा। यह पौधा ज्ञान का प्रतीक है। इसे सींचना होगा तभी फल देगा। चंपा समझ गई, यह युवक बुद्धिमान और विनम्र है, वही उसका योग्य वर है। हैप्पीली चंपा ने उस युवक को वरमाला पहना दी। सब खुश हो गए। यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची सुंदरता रूप में नहीं, गुणों में होती है। हमें भी चंपा की तरह बुद्धिमान और गुणवान बनने की कोशिश करनी चाहिए। याद रखें, जो हमें सच्चे दिल से चाहेगा वह हमारे गुणों को महत्व देगा। Subscribe the channel and click the bell icon.